देखो कैसे है, देखो ये पानी भरने की समस्या जो है, ये समस्या का जड़ क्या है? जो बिल्डर लोग ने रूम बनाई, उन्होंने क्या किया? सुनो सुनो, उन्होंने क्या किया कि बारिश का पानी जाने का रास्ता था वो भी बंद कर दिया, नाले में आधे नाले में बंदी करके वहां पे रूम बनाए। तो ये समस्या करने बड़ी एक्शन लेनी पड़ेगी। और आपको मालूम है कि लास्ट 1.5-2 साल में यहाँ पे सिर्फ प्रशासन का राज चल रहा है और अपने यहाँ पे